नमस्कार दोस्तों, फिर से इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज खाने का टाइम हुआ तो हम ईंट उठाने के लिए गए थे, तो खाने का टाइम हुआ तो आज आके वीडियो बना रहा हूँ। तो कल तो ज़्यादा बारिश हुआ तो रात में खाना नहीं बना पाया, तो सुबह सुबह खाना बना के अभी वीडियो बना रहा हूँ। तो आज चावल है, तो आज आलू का सब्जी है। तो हमारा वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो शुरू करते हैं। और मिर्ची भी लाए हैं। हेलो दोस्तों, ये है सोका बोलते हैं, मच्छी है। मच्छी जो हमारा उड़ीसा में मिलता है। तो अंगार पे डाल के पूरा के मेरे को ला दिया।
करे ई हरी बाटो तो छे मने खेली तो छा ए हां आई काल जगन किसी को लाभ बात हेलो दोस्तों, आज इतना ही वीडियो था। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो काम पे अभी और जाऊंगा, मिलूंगा अगले वीडियो में।